पिंपरी चिंचवड शहर स्मार्ट सिटी कडे वाटचाल करत असताना तळवडे देहू आळंदी रोड वरील देवी इंद्रायणी सोसायटी फेज वन आणि फेज टू येथील नागरिकांना मात्र पिण्याच्या पाण्यासाठी संघर्ष करावा लागतोय एक डिसेंबर पासून या सोसायटीत अतिशय खराब दूषित आणि दुर्गंधीयुक्त पाणी येत आहे हे पाणी ना पिण्यायोग्य आहे ना घरगुती वापरासाठी सुरक्षित पाणी पंधरा दिवस झाले हे घाणच येते अधिकाऱ्यांशी बोलून झाले सगळं झाले त्यांची उत्तर उडवाडीची असून परत शिवात हे नागरिकांसाठी सोयीस्कर आहे का त्यांच्या आरोग्याचे प्रॉब्लेम आहेत होनाने का पानी केमिकल वाटते पानी के लिए क्यों कोई लोग ध्यान नहीं धरते छोटे बच्चों के एलर्जी हो रही है सब बीमारी चालू हुआ है आज पूरा उसका लाल मेरी छोटी नातिन है उसके लाल पूरा अंग हो गया है वो डॉक्टर जाए फिर इसके बार पानी की वजह से कुल हो रहा है पानी की ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है आठ दस दिन से पानी इतना गंदा आ रहा है की उसको मतलब पीना तो छोड़ो कुछ भी नहीं कर सकते उसके लिए इतना गंदा पानी आ रहा है उसमें से बहुत बुरी स्मेल आ रही है उसके लिए हम लोगों ने पच्चीस तारीख ऑलमोस्ट एक महीना होने वाला है प्रॉब्लम सोल्व भी नहीं हो रही है हमने साथ ही ऐप पे कंप्लेन किया हमने सीएम पोर्टल पे जाके भी कंप्लेन किया है लेकिन कोई भी ऑफिशियल हमारी बात सुनने को तैयार नहीं है हमारे बच्चों की हेल्थ इंपैक्ट हो रही है उस पानी को तो मतलब हम सैनिटरी यूज के लिए भी नहीं कर सकते और हम उसे पीने के लिए कैसे एक्सपेक्ट करें मुझे नहीं समझ आता है गवर्नमेंट प्लीज इस पर ध्यान दे तक्रार नोंदवल्यानंतर अधिकारी आम्हाला म्हणतात की इलेक्शन चालू चा आहे आम्हाला इलेक्शनच्या ड्युट्या लागलेल्या आहेत सगळं मान्य इलेक्शनच्या तुम्ही सरकारी अधिकारी आहात म्हणून इलेक्शनच्या ड्युट्या तुम्हाला लागतात पण जर इलेक्शन तुम्ही कोणाच्या जीवावर जिंकता आमच्या सामान्य नागरिकांच्या जीवावर आमच्या मतांवर जर आम्ही ह्या कारणास्तव आम्ही मतच दिली नाही तुम्हाला तर इलेक्शन जिंकणारी कोणतीही पार्टी असो आमी का पार्टी चाहिए कर पार्टी में तो पार्टी नहीं मत तो ही पक्षा चाहिए अधिकारी था कि ही पक्षा चाहिए उम्मीदवार दिनों से ऐसा पानी आ रहा है ये पानी किसी पीने लायक नहीं है नहाने लायक नहीं है इसको किसी लिए यूज नहीं कर सकते इससे कितने लोग बीमार पड़ रहे हैं बूढ़े लोगों को दिक्कत हो रही है बट इतनी कंप्लेंट्स होने के बाद भी कोई सुन नहीं रहा है आप बताइए इस पानी के साथ कैसे लोग जिंदा रहेंगे क्या ये पानी पीने लायक है नहाने लायक है या किसी भी यूज के लायक है क्या इससे बच्चे बीमार बूढ़े बीमार पड़ेंगे या नहीं पड़ेंगे जो इलेक्शन होने वाली है अगली पंद्रह तारीख को वोट कोई नहीं देगा अगर दो दिन में पानी के आप समाधान कर देंगे तो वोट मिलेगा और नहीं वोट नहीं मिलेगा हम लोगों की मांग सिर्फ इतनी ही है सबको साफ स्वच्छ पानी मिलना चाहिए आज के टाइम में ये सबका बेसिक अधिकार है इससे ज्यादा हमारी कोई मांग नहीं है साफ स्वच्छ पानी या दूषित पाण्यामुळे लहान मुलांपासून ज्येष्ठ नागरिकांपर्यंत सर्वांच्या आरोग्यावर गंभीर परिणाम होत आहे दररोज टँकरने पाणी मागवण्याची वेळ आली असून सोसायटीला दिवसाला तब्बल दहा हजार रुपयांचा खर्च स्वतःच्या खिशातून करावा लागतोय हा अन्याय आता सहन होणार नाही देवी इंद्राणी हाऊसिंग सोसायटीतील नागरिकांची प्रशासनाला स्पष्ट मागणी आहे या तक्रारीचे तात्काळ निवारण करा अन्यथा येत्या महापालिका निवडणुकीत संपूर्ण सोसायटी मतदान न करण्याचा इशारा देत आहे प्रश्न साधा आहे नागरिकांना मूलभूत सुविधा मिळणार की नाही आता उत्तर प्रशासनाने दयाच है